लाइक कर दीजिए। हैं, ये बताइए। आधे घंटे से आपके लिए इतनी हिचकी कर रही हूँ। नहीं, डिज्नी प्रिंसेस मूवी वाज आई हैव watched many like Brave and Frozen 1 and Moana 1. My name is Janvi. I'm not Rinky. Okay, Janvi. चलिए 50 लाइक तक पहुंचा दीजिए, फिर हम लाइव को बंद कर देते हैं। ओके। हेलो इनिटिव। मेरी बहन जी, पानी पीने को मना है। हाउ आर यू? यार ला दो, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है। चलिए ला रही हूँ। सर दर्द भी होने लग रहा है मेरा हिचकी की वजह से। हेलो कशिश। अभी थोड़ी देर में खुद से ही बंद हो जाएंगे। नहीं जानती। कम बोलोगी तो बंद हो जाएंगे। मुंह बंद रखो थोड़ा सा। 38 हो गए। प्लीज कॉल हिम बैक। किसको? तविश को? नहीं बुलाऊंगी। अच्छा गौरव जी, मेरी कोई बहन नहीं है। She is my mother and I am her daughter. हम माँ बेटी हैं जी। बेटा नहीं, अब पानी अभी नहीं पी सकते, क्या करें। मैं भी ये ना मैं जा रही पीने। कमेंट में ना कुछ लोग बहुत परेशान करते हैं कि क्यों पानी पिया, क्यों पानी पिया। हाँ तो भाई मैं पीऊंगी। मुंह ज्यादा खोल खोल कर ज्यादा लंबी हिचकी ले रही है। मुंह बंद करके हल्के से ले, धीरे से, अपने आप बंद हो जाएंगी। अच्छा जी। हेलो कनिका। ओके जी। युगेंडा कहाँ से, कहाँ पे है ये? हम तो फर्स्ट टाइम नाम सुने हैं। हेलो कनिका, हाउ आर यू? दैट यू वांट टू ड्रिंक वाटर। ओके। 50 लाइक कंप्लीट कर दो। चलो पानी पी लेगी मानवी, ठीक है। वैसे तो 100 लाइक कंप्लीट होने पे पानी पी लेगी मानवी। 50। भगत सिंह जी पी कितनी अच्छी और काम है से। गलत बात है। ओके, थैंक यू फॉर 40 लाइक। जल्दी करिए 50 कंप्लीट। First do 50 likes, then we will call him. नॉट कॉलिंग हिम डेली वायर्स। क्यों नाराज हो? क्योंकि हम भैया को नहीं बुलाए। नहीं, लड़ाई हो गई है मेरी उसके साथ। ओके रिंकी। अमेरिकन कंट्री। ओके। हेलो इट्स मी कैंडल। हेलो। चलिए अब मत बोलना किसी को लाइक के लिए, हम जा रहे हैं, ठीक है। बात नहीं करेंगे अब। यूपी रायबरेली से हैं हम। हाँ जी। मुंबई नहीं गए हम, अपने घर से बाहर कभी नहीं निकले। विजय, हाउ आर यू? हम यूपी रायबरेली से हैं। मानवी नाम है, 6 क्लास में पढ़ती है। I have gone to my school, but it is a half day because of the NEET exams preparation in my school. Write them to come in Maharashtra, rule friendly. ओके नाकेश। Hello Prathamesh. Okay, Prathamesh.